لله والصلاة والسلام محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيت الله عز وجل يعطي العبد من الدنيا على معاصي ما يحب فإنما هو استدراج ثم تلا قوله عز وجل فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اور اس میں بڑا اہم مضمون ہے اور ایک بہت بڑی غلط فہمی کا ازالہ ہے کہ بعض اوقات ہماری سر کی آنکھیں دیکھتی ہیں کہ ایک شخص اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے اور وہ جو چاہتا ہے اسے مل جاتا ہے ہے بھی اللہ کا نافرمان اور جتنی اس کی نافرمانی بڑھ رہی ہے بظاہر دنیا کے لحاظ سے وہ اس کی ترقی اور خوشحالی اور اس کی واہ واہ بھی بڑھ رہی ہے تو ظاہری نظر رکھنے والا بس اوقات غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے کہ شاید اللہ اسے بڑا راضی ہے شاید اللہ اسے بڑا راضی ہے اور بس اوقات جو اس کے اندر مبتلا ہوتا ہے وہ خود بھی دھوکے میں ہوتا ہے اسے بھی اپنی غلطی اور گناہ کا احساس نہیں ہوتا وہ بھی اپنی نافرمانی کی زندگی میں مست رہتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دھوکے کا ازالہ فرمایا اور اس غلط فہمی کو دور فرمایا اور آپ فرمانے لگے کہ اذا رأیت اللہ عز وجل یعطی العبد من الدنیا علی معاصی جب تم دیکھو کہ اللہ رب العزت کسی شخص کو دنیا دے رہا ہے علی معاصی اس کے گناہوں کے باوجود گناہ بھی کر رہا ہے ظالم بھی ہے مجرم بھی ہے بدماش بھی ہے لوٹ مار بھی کرتا ہے اور اسے دنیا اور مل رہی ہے جب تم دیکھو کہ اللہ کسی کے ساتھ یہ معاملہ کر رہا ہے کہ اسے ہر وہ چیز مل رہی ہے ما یحب جو وہ چاہتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنما هو استدراج بھائی یہ اللہ کی نعمت نہیں اس میں اللہ کی رضا نہیں اس میں اللہ کی محبت نہیں اس میں اس شخص کا بھلا نہیں یہ ایسا ہی ہے جیسے آدمی کسی کا پیٹ بڑھ رہا ہو بیماری کی وجہ سے بظاہر تو اس کا جسم بڑھ رہا ہے لیکن سمجھدار لوگ کیا سمجھتے ہیں میاں یہ بیماری کا پیٹ بڑھ رہا ہے ترقی تو یہاں بھی ہوئی ہے اضافہ تو یہاں بھی ہوا ہے لیکن یہ اضافہ اور ترقی سب جانتے ہیں اچھا نہیں ہے بیماری کی وجہ سے ہے کسی کا پاؤں پھول جائے بظاہر ترقی تو یہاں بھی ہے اضافہ تو یہاں بھی ہے لیکن ہر آدمی سمجھتا ہے یہ اضافہ اچھا نہیں کسی کے پانچ انگلیوں کے بجائے چھٹی انگلی بھی نکل آئے اضافہ تو یہ بھی ہے ترقی تو یہ بھی ہے لیکن سب سمجھتے میاں یہ ترقی اضافہ اچھا نہیں سبحان اللہ جنہیں اللہ رب العزت اپنا علم دے دے اور اپنی سمجھ دے دے اور اپنی فہم دے دے وہ تو گناہوں پر ترقی ملنے والی دیکھ ہی لیتے ہیں کہ یہ ترقی تو اچھی نہیں یہ تو ترقی وبال ہے یہ ترقی تو وبال ہے یہ تو اس کے لیے اور زیادہ بوجھ ہے یہ تو اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے ہر ترقی اچھی نہیں ہوتی ہر اضافہ اچھا نہیں ہوتا ہر خوشحالی اچھی نہیں ہوتی ہر دنیا کی نعمتوں کا بظاہر ملنا اچھا نہیں ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص اللہ کی نافرمانی بھی کر رہا رشوت بھی لیتا ہے
सूद भी लेता है, हराम भी कमाता है, नमाजें भी छोड़ता है, हलाल हराम की भी तमीज़ नहीं, लेकिन दुनिया में जो चाहता है उसे मिल जाता है। तो फरमाया ये जो मिलना है उसको, ये जो तरक्की हो रही है ये बीमारी है, ये ढील है अल्लाह की तरफ से, ये अल्लाह की तरफ से ढील है। जैसे एक आदमी का बीमारी से पेट बढ़ जाए, एक आदमी का बीमारी की वजह से जिस्म फूल जाए, एक आदमी का बीमारी की वजह से पाँव फूल जाए, एक आदमी के जिस्म का एक उज्व और बढ़ जाए, सब जानते मियाँ ये बीमारी की वजह से, सब समझते हैं, लेकिन चूंकि दीन का इल्म नहीं होता और अल्लाह का जो मामला है और हर शख्स की नज़र में होता नहीं, तो बाज़ लोग गलत फहमी का शिकार होते हैं कि हर तरक्की को अच्छा समझते हैं, हर खुशहाली को अच्छा समझते हैं, हर मिलने वाली चीज़ को अच्छा समझते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाना फ़इन्नमा हुआ इस्तिदराज, ये तो ढील है, ये तो नेमत नहीं है, ये तो नेमत नहीं है। फ़ला तुअज्जिबका अमवालुहुम वला औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया। तुम्हें तअज्जुब में न डाले इनकी ये दौलत और इनकी औलाद, अल्लाह इन्हीं के जरिए इन्हें दुनिया में अजाब देना चाहता है। ये कोई बड़ी चीज नहीं है और ये कोई अल्लाह की रहमत नहीं है और ये कोई अल्लाह की खुशी की तरफ से मिली हुई नेमत नहीं है, ये तो बबाल है, ये तो और ज्यादा मुसीबत है। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का ये इरशाद सुनाया, फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरु बि फतहना अलैहिम अबवाब कुल्लि शै। जो लोग अल्लाह को भूल बैठे होते हैं, न सुबह न शाम न दिन न रात, उनकी ज़िंदगी में कहीं अल्लाह की ज़ात नहीं है, कहीं अल्लाह के हुक्मों की तामील नहीं है, कहीं अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं है। अल्लाह कहते जो अल्लाह को भूल जाते हैं, फरमा फतहना अलैहिम अबवाब कुल्लि शै, उन पर हर चीज़ के दरवाजे खुल जाते हैं। हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू, वो और तकब्बुर में और गुरूर में और मस्ती में और अल्लाह की बंदगी फरमाबरदारी से दूर, हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू, फरमा अख़ज़नाहुम बग़ता फ़इज़ाहुम मुबलिसून, फिर अल्लाह उन्हें अचानक पकड़ता है और तौबा की मोहलत भी नहीं मिलती। तौबा की मोहलत भी नहीं मिलती। दूसरा मामला और भी है, कुछ लोग और भी होते हैं, उनके साथ अल्लाह का मामला और है। वहरल फसाद फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजून। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो नेकियां भी करते हैं, गुनाह भी करते हैं, नेकियां भी हो रही होती हैं, अल्लाह की नाफरमानी भी हो रही होती है, इन्हें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक आजमाइश आती है, इन पर भी अल्लाह की पकड़ आती है। लेकिन ये पकड़ क्यों आती है? लिनुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन, ये पकड़ इनके हक में रहमत बन के आती है कि अल्लाह इन्हें थप्पड़ मार रहा है, सजा दे रहा है, तंबीह मार कर रहा है कि इन्हें होश आ जाए और वापस आ जाए, लौट आए इससे पहले के वक्त वक्त हाथ से निकल जाए। लिनुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू, बाज इनकी बदअमलियों की सजा दुनिया में मिल रही होती है तंबीह के लिए, इन्हें बेदार करने के लिए, इनमें इन्हें होश में आने के लिए। कितने खुश नसीब होते हैं, जिंदगी में आजमाइश आई, जिंदगी बदल गई, अल्लाह की तरफ से इम्तिहान आया, पूरी जिंदगी बदल गई। तो ये आजमाइश, ये मुसीबत, ये इम्तिहान, इसके लिए बड़ा अल्लाह की तरफ से इनाम, रहमत, ये रहमत बन गया। फरमाया लअल्लहुम यरजिऊन, ये हम इसलिए करते हैं कि ताकि लौट आए। लेकिन यहाँ जो मामला बड़ा खतरनाक है, यहाँ तो पकड़ हो ही नहीं रही, यहाँ तो और मिल रहा, यहाँ तो और तरक्की हो रही, यहाँ तो और खुशहाली हो रही है, यहाँ तो ये आगे बढ़ते ही चला जा रहा है, इसे होश ही नहीं आता, ये मदहोशी में रहता है, ये गुनाहों की मस्ती में रहता है, ये दौलत और ओहदों और मनसूबों के चक्कर ही में घूमता है।
फरमाया ये अल्लाह की तरफ से ढील है, और फिर जब अल्लाह की पकड़ आती है इसे संभलने का मौका नहीं मिलता, इसे संभलने का मौका नहीं मिलता। और भाई दुनिया कुछ मिल गई और आखिरत ख़राब हो गई, इससे बड़ी बर्बादी क्या है। आओ फरमाने लगे एक आदमी दरिया के अंदर उंगली डाले और उस उंगली पे कितना पानी लगेगा और पीछे दरिया में कितना पानी है। फरमाया इस दुनिया के मिसाल आखरत के मुकाबले में ऐसा ही है जैसे उंगली में लगा पानी दरिया के मुकाबले में। सारी दुनिया भी किसी को मिल जाए तो ऐसा जैसे वो एक कतरा दरिया के मुकाबले में, और जिसको सारी दुनिया भी मिल जाए उसको तो वो कतरा मिला है आखरत के मुकाबले में। बताइए इससे बड़ा कोई बदनसीब होता है कि वो कतरा लेकर आखरत खराब कर दे। जिसका ये कतरे के बदले में खरबों साल की जिंदगी उजड़ जाए। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे इन्नल्लाह युअति दुनिया मन युहिब्बु वमन ला युहिब वला युअति ईमान इल्ला मन युहिब। इसलिए अल्लाह दुनिया तो बसावकात बदों को भी दे देता है, जालिमों को भी दे देता है और अपने फरमा बरदारों को भी दे देता है, लेकिन ईमान और हिदायत ये अल्लाह सिर्फ उन्हें देता है जिनसे अल्लाह मोहब्बत फरमाते हैं। दुनिया सबको मिल जाती है, इसमें अल्लाह का ये हकीमाना निज़ाम चलता है। दुनिया का निज़ाम चलाना नेक बद सबको मिल जाती है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं। हाँ ईमान हिदायत जो अल्लाह के ख़जाने की नायाब दौलत है ये अल्लाह उन्हें देता है जिनसे अल्लाह पसंद करता है। अब एक आदमी को दुनिया मिल रही है, नाफरमानी हो रही है, दुनिया मिल रही है, अल्लाह की बगावत हो रही है, दुनिया मिल रही है, अल्लाह से और दूर होता चले जा रहा है, तो कौन सा नफ़ा है। लेकिन बस औकात दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और उसकी वजह से उसकी आहो भुगत बहुत हो रही है, वाह वाह बहुत हो रही होती है, तो गलत फहमी हो रही होती है, गलत फहमी हो रही होती है, उसे भी धोखा हो रहा होता है, लोगों को भी देखकर गलत फहमी हो रही होती है कि शायद अल्लाह इससे राज़ी है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को और अहले इस्लाम को इस गलत फहमी से बचाया। फरमाया देखो भाई अगर कोई शख्स अल्लाह की नाफरमानी कर रहा और दुनिया मिल रही उसे तो ज़्यादा वो तो ज़्यादा ख़तरे में है और वो तो ज़्यादा आजमाइश में है और ज़्यादा बड़ी मुसीबत में आ गया कि गुनाह भी कर रहा, इससे तो वो अच्छा है जो गुनाह करता है और सज़ा मिलती है, गुनाह मिलता है और तंबीह मिलती है और फिर उसे होश आ जाता है और फिर उसे होश आ जाता है। एक शख्स आया हुज़ूर अलैहि सल्लतु वसलाम की खिदमत में, कहने लगा अल्लाह रसूल मैं रास्ते में चल रहा था, मेरी आँख भटक गई और मैं किसी गैर महरम को देख रहा था और आगे दीवार थी और मेरी टक्कर लग गई और ये खून आ रहा है पेशाने पर। हुज़ूर अलैहि सल्लतु वसलाम फरमाने लगे इज़ा अराद अल्लाह बिअब्दिही खैरन अज्जालहुल उकूबा, जब अल्लाह किसी बंदे से भलाई चाहते हैं तो उसकी गलती पे सज़ा जल्दी दे देते हैं। सुबहानअल्लाह, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी बंदे के साथ भलाई चाहते हैं तो उसकी गलती की सज़ा उसे फौरन दे देते हैं। इधर अराद अल्लाह बिअब्दी खैरन अज्जालहुल उकूबा, इधर गलती की इधर थप्पड़ लगा। बाप अपने बेटे का खैरख्वाह होता है, उसकी गलती करता जल्दी तंबीह होती है, बाहर गली में घूमने वाला आवारा बच्चा कुछ भी करता रहे उसे परवाह नहीं होती, ये अपना है वो बेगाना है। चेहरे पे लगा दाग जल्दी साफ करते हैं, जूते पे लगा दाग आप कचरा जल्दी साफ नहीं करते। चेहरे पे लगा दाग जल्दी साफ होता है, जूते पे लगा दाग जल्दी साफ नहीं होता, पड़ा रहता है। सुभान अल्लाह, कोई अल्लाह का फरमा बरदार है और गलती कर लेता है और फिर अल्लाह की तरफ से सजा आती है, आजमाइश आती है, कोई बीमारी आती है, कोई तकलीफ आती है, कोई नुकसान होता है और ये फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करता है, तो समझ लो ये इसके हक में 100% अल्लाह की रहमत है, ये 100% अल्लाह की तरफ से इस पर मेहरबानी है कि कोई भूले से हो गई जो इसे याद भी नहीं थी, इसे याद ही नहीं थी, सजा हुई, तंबीह फरमाई अल्लाह ने। सुभान अल्लाह, वो खता भी गई और अल्लाह का कुर्ब भी मिल गया, और इसके बिलमुकाबिल वो शख्स ख़तरे में है और उसकी ज़िंदगी ज़्यादा मुसीबत में है जो गुनाह कर रहा है
और दुनिया की तरक्की और खुशहाली हो रही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तो अल्लाह की तरफ से ढील है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने फ़दल फरमाए और अपने करम फरमाए और हमेशा दुनिया की नेमतें अता फरमाए अपनी फरमाबरदारी के साथ, दुनिया की खुशहाली अता फरमाए तकवे और परहेजगारी के साथ, दुनिया की वसअत और दुनिया की आसानियाँ अता फरमाए अपनी फरमाबरदारी और इताअत के साथ। अल्लाह हम सबको अपनी नेमतों की और आफियत की ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाहुम्मा लकल हम्द कुल्लु वलक शुक्र कुल्लु, अल्लाहुम्मा लकल हम्द कुल्लु वलक शुक्र कुल्लु, अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक, अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक, नस्तग़फिरुल्लाह व नतूबु इलैक, नस्तग़फिरुल्लाह व नतूबु इलैक, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله।